गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हाउ आर यू ऑल? आई होप यू ऑल आर फिट एंड फाइन एंड डूइंग साइंस वर्क रेगुलरली. यस्टरडे वी डिस्कस्ड अबाउट स्टैटिक स्लाइडिंग एंड रोलिंग फ्रिक्शन एंड कॉज ऑफ फ्रिक्शन. टुडे वी विल डू पार्ट ई क्वेश्चन आंसर ऑफ चैप्टर 6. फर्स्ट क्वेश्चन इज डिफाइन फोर्स ऑफ फ्रिक्शन. यू ऑल नो दैट व्हाट इज फोर्स ऑफ फ्रिक्शन. The force that opposes the motion of an object is called friction. Next is factors affecting force of friction. And factors which affect force of friction are weight of body. As you know that if weight of body is large, then force of friction will be greater. And nature of surface in contact. Nature of surface means if surface is smooth, then friction will be less. But on rough surface, friction will be more. So force of friction depends on two factors. First is the weight of body and second is nature of surface in contact. And what is the force of friction? The force that opposes the motion of an object. Suppose that if object is moving in forward direction, then frictional force will act in a backward direction and always try to oppose the motion of object. Next is, a ball is allowed to roll down an inclined wooden plane from a given height. At the foot of inclined plane, it moves a horizontal surface differently covered one by one as shown in the following figures. As you can see in your book beta, on page number 107, that three cases are given to you. In first case, we are using newspaper. In second case, we are using woolen cloth. And in third case, you are given plain glass sheet. As you know that surface of plain glass sheet is smooth. So, surface is smooth, friction will be very less. And if friction is less, so ball will cover more distance. So, in case C, the ball will move to the longest distance because surface of plain glass sheet is smooth and hence friction will be reduced. Tino case mein beta friction less kis mein hoga? Glass sheet mein. Friction less hone ki wajah se ball third case mein zyada distance cover karegi. Next hai, why sliding friction is slightly less than static friction? Sliding is less than static. You all know that in static friction, object is at rest position. Why object is at rest? Because of irregularities. Irregularities are interlocked. So, more force is required to unlock these irregularities. But when one body is moving over the surface of another body, irregularities do not get enough time to get locked again. So, less force is required to move the body in sliding friction, but in static friction, friction will be more. Clear hua? Sliding or static friction mein beta aapko batane ki friction, sliding friction less kyun hai? Kyunki sliding friction mein object kya kar raha hai? Slide kar raha hai. On the surface of, you can say floor or you can say on road. अगर कोई ऑब्जेक्ट स्लाइड करेगा तो इसका मतलब इरेगुलरिटीज़ को इंटरलॉक होने में हम दोबारा टाइम नहीं दे रहे. अगर इरेगुलरिटीज़ को इंटरलॉक होने का टाइम नहीं मिलेगा तो फ्रिक्शन क्या होगा? लेस होगा. और बट स्टैटिक फ्रिक्शन में ऑब्जेक्ट रेस्ट पोजीशन पे है. रेस्ट पोजीशन में इरेगुलरिटीज़ ज़्यादा इंटरलॉक होंगी तो हमें ज़्यादा फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा इन इरेगुलरिटीज़ को ब्रेक करने के लिए. और यू कैन से टू अनलॉक दीज इरेगुलरिटीज़. इन इरेगुलरिटीज़ को अनलॉक करने के लिए आपको ज़्यादा फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा. सो फोर्स ऑफ फ्रिक्शन इज मोर इन स्टैटिक बट लेस देन इन स्लाइडिंग. स्टैटिक में फोर्स ऑफ फ्रिक्शन की वैल्यू ज़्यादा होगी बट स्लाइडिंग में वैल्यू कम होगी. स्लाइडिंग में कम क्यों है वैल्यू? क्योंकि स्लाइडिंग में इरेगुलरिटीज़ को हम फिर से इंटरलॉक होने का सफिशेंट टाइम नहीं दे रहे हैं तो इसीलिए आपको कम फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा. नेक्स्ट इज द रीजनिंग क्वेश्चन. And this reasoning question is very important. One question definitely will come in exam. First is, we tend to slip when we step on banana peel. आपने observe किया होगा बेटा, banana peel पर आप slip कर जाते हो. क्यों slip करते हो? Because friction is less. क्योंकि banana peel पे friction क्या हो जाएगा? Less friction होने की वजह से आप slip कर जाओगे. Next is, it is easier to push a lighter box than a similar heavy box on the same floor. Suppose that आपके पास two box हैं. First is lighter and second is
heavier books. So it is easy to push lighter books. Why? Because weight of lighter books is small. And you have discussed earlier in first question that force of friction depends on the weight of body. So as you can see here that if for lighter books weight of body will be less, but for heavier books weight of box will be large. So लाइटर बॉक्स को मूव करवा पाना इजी होगा, किस लिए? क्योंकि लाइटर बॉक्स का वेट कम है, वेट कम होगा तो फ्रिक्शन भी लेस होगा, फ्रिक्शन लेस होने की वजह से आप इजीली उसको मूव करा सकते हो. क्योंकि फ्रिक्शन क्या करता है, मोशन को अपोज करने की कोशिश करता है, मोशन को रोकने की कोशिश करेगा. बट लाइटर बॉक्स में फ्रिक्शन कम है. आप अपना भी एग्जाम्पल लेके चलो, आपके पास टू बॉक्स हैं, अगर आपको मूव कराने हैं बॉक्स तो आप कौन से बॉक्स को इजीली मूव करा पाओगे? सपोज दैट एक बॉक्स एम्प्टी है और दूसरा फिल है, तो जो खाली बॉक्स है उसको आप इजीली मूव करा सकते हो फ्लोर पे. रीज़न, क्योंकि एम्प्टी बॉक्स में का वेट कम होगा, वेट कम होने की वजह से फ्रिक्शन लेस होगा. नेक्स्ट इज फोर्स नीडेड टू स्टार्ट अ कार्ट ग्रेटर देन फोर्स नीडेड टू कीप इट मूविंग विद अ यूनिफॉर्म स्पीड. ये क्या बोल रहा है आपको? कार्ट को एक बार स्टार्ट कराने में आपको ज़्यादा फोर्स अप्लाई करना पड़ता है, किसके बजाय अगर वो यूनिफॉर्म स्पीड से मूव कर रहा है. बिकॉज व्हेन कार्ट इज एट रेस्ट वी नीड अ ग्रेटर फोर्स टू चेंज द स्टेट ऑफ ऑब्जेक्ट फ्रॉम रेस्ट टू मोशन. अब फर्स्ट आपको कह रहा है कि कार्ट रेस्ट पोजिशन पे है, तो रेस्ट में होने का मतलब इंटरलॉकिंग ज़्यादा होगी, इरेगुलरिटीज़ जो हैं वो इंटरलॉक्ड होंगी, तो उन इरेगुलरिटीज़ को अनलॉक करने के लिए आपको ज़्यादा फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा. बट जब कोई ऑब्जेक्ट मूव करना स्टार्ट कर देता है तो उसके बाद में फ्रिक्शन लेस होगा. फ्रिक्शन लेस क्यों हो जाता है? क्योंकि इरेगुलरिटीज़ को फिर से इंटरलॉक होने का टाइम नहीं मिल रहा, तो यहाँ पर क्या होगा, फ्रिक्शन की वैल्यू कम हो जाएगी. बट अगर आपको कार्ट को स्टार्ट कराना है तो स्टार्ट कराने के लिए आपको ग्रेटर फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा. रीज़न, क्योंकि फ्रिक्शन फोर्स की वैल्यू ज़्यादा है, तो फ्रिक्शन फोर्स की वैल्यू ज़्यादा होने के लिए आपको अप्लाइड फोर्स भी ज़्यादा फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा. नाउ कम टू नेक्स्ट पार्ट. स्पोर्ट्समैन यूज शूज फिटेड विद स्पाइक्स. एज यू नो दैट सम रबर स्पाइक्स आर फिटेड इन द सोल ऑफ शूज. आपने देखा होगा स्पोर्ट्समैन के जो शूज़ होते हैं उनके सोल्स में रबड़ के स्पाइक्स लगे होते हैं. वाई दीज स्पाइक्स आर यूज? टू इंक्रीज द फ्रिक्शन. एज यू नो दैट स्पोर्ट्समैन को रन करना पड़ता है, तो रन करने के लिए, फास्टर रन करने के लिए क्या होगा, फ्रिक्शन ज़्यादा इंक्रीज करना पड़ेगा. अगर फ्रिक्शन लेस होगा तो स्पोर्ट्स पर्सन स्लिप कर जाएगा, तो इसीलिए क्या किया जाता है, स्पाइक्स यूज़ करते हैं शूज़ में. स्पाइक्स क्या करेंगे, फ्रिक्शन को इंक्रीज करेंगे एंड जो स्पोर्ट्स पर्सन है ही कैन रन फास्टर विदाउट स्लिपिंग. बिना स्लिप करे वो फास्टर रन कर सकता है, मतलब ग्रिप को ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करने के लिए स्पाइक्स का यूज़ करते हैं हम. नेक्स्ट इज बॉल बियरिंग आर यूज इन मशीन्स. मशीन्स में बॉल बियरिंग क्यों यूज़ करते हैं? टू रिड्यूस द फ्रिक्शन. एज यू नो दैट बॉल बियरिंग आर स्मॉल बॉल्स विच आर यूज इन मशीनरी पार्ट्स टू रिड्यूस फ्रिक्शन. फ्रिक्शन को कम करने के लिए बॉल बियरिंग का यूज़ किया जाता है. एंड इन बॉल बियरिंग देर इज रोलिंग फ्रिक्शन. एंड यू नो दैट फ्रिक्शन, देर आर थ्री टाइप ऑफ फ्रिक्शन, रोलिंग, स्लाइडिंग एंड स्टेटिक. एंड वैल्यू ऑफ रोलिंग फ्रिक्शन इज लेस देन स्लाइडिंग एंड स्टेटिक. तीनों फ्रिक्शन में सबसे कम वैल्यू किसकी होती है बेटा? रोलिंग की. तो इसीलिए मशीनरी पार्ट्स में किसका यूज़ किया जाता है? बॉल बियरिंग का. बॉल बियरिंग में रोलिंग फ्रिक्शन होगा एंड रोलिंग फ्रिक्शन क्या करता है, फ्रिक्शन को रिड्यूस करेगा. नेक्स्ट इज टायर ऑफ व्हीकल्स नीड टू बी चेंज रेगुलरली. आपने देखा होगा कि कार के टायर्स को चेंज कराया जाता है आफ्टर अ रेगुलर इंटरवल ऑफ टाइम. व्हीकल्स के टायर्स को चेंज क्यों कराते हैं बेटा हम? क्योंकि आपको पता है कि रोड पर जब टायर्स चलेंगे तो टायर्स क्या हो जाते हैं, उनके फ्रिक्शन की वजह से वियर एंड टीयर. वियर एंड टीयर मीन्स टायर्स ख़राब हो जाते हैं ड्यू टू रबिंग ऑफ टायर्स विद रोड. क्योंकि जब टायर्स रोड पे चलेंगे तो रोड के सरफेस के साथ कॉन्टैक्ट में आएंगे, रब करेंगे रोड को, तो टायर्स क्या हो जाते हैं, वियर एंड टीयर मीन्स डैमेज हो जाते हैं. दैट्स वाई वी शुड चेंज रेगुलरली टायर्स ऑफ व्हीकल्स.
अब क्वेश्चन आता है कि वाई शुड वी चेंज रेगुलरली टायर ऑफ व्हीकल्स, व्हीकल्स के टायर्स को हमें रेगुलरली चेंज क्यों कराना चाहिए टू रिड्यूस फ्रिक्शन। यहाँ पे क्या होगा, फ्रिक्शन कम हो जाता है जब टायर्स, व्हीकल के टायर्स जब ख़राब हो जाते हैं, पुराने हो जाते हैं, तो फ्रिक्शन कम होगा और व्हीकल्स जो है स्लिप कर सकते हैं। पुराने जो टायर्स हैं वो डैमेज हो जाते हैं, तो इसीलिए डैमेज क्यों होते हैं जब वो रोड के कॉन्टैक्ट में आएंगे, तो इसीलिए आपको रेगुलरली अपने व्हीकल्स के टायर्स को चेंज कराना चाहिए। नेक्स्ट इज मशीन पार्ट्स आर फ्रिक्वेंटली ऑयल्ड और ग्रीज्ड, मशीनरी पार्ट्स को ग्रीस किया जाता है या फिर ऑयल देते हैं उसको हम। रीज़न, समटाइम आपने देखा होगा आपकी मम्मा सीविंग मशीन में ऑयल देते हैं, ये ऑयल क्यों दिया जाता है। मशीन पार्ट्स आर फ्रिक्वेंटली ऑयल्ड और ग्रीस टू रिड्यूस द फ्रिक्शन, फ्रिक्शन को कम करने के लिए, क्योंकि जब हम मशीन को बार बार चलाते रहेंगे, यूज़ करेंगे, तो मशीन जो है उसका फ्रिक्शन बढ़ जाता है। फ्रिक्शन बढ़ने की वजह से मशीन की जो स्पीड होनी चाहिए वो स्पीड नहीं रहती, स्पीड कम हो जाती है। एंड जब आप उसको ऑयल और ग्रीस दोगे तो ऑयल और ग्रीस क्या करेगी, फ्रिक्शन को रिड्यूस करेगी। फ्रिक्शन रिड्यूस होने की वजह से आपके मशीनरी पार्ट्स फिर से एफिशिएंटली वर्क करना स्टार्ट करेंगे। और यू कैन से एफिशिएंसी ऑफ मशीन इंक्रीजेज, एफिशिएंसी मींस द एबिलिटी टू डू वर्क, दैट मींस योर मशीन विल डू वर्क फास्टर व्हेन वी अप्लाई ऑयल और ग्रीस। जब आप ऑयल और ग्रीस का यूज़ करोगे तो इससे क्या होगा, फ्रिक्शन कम हो जाएगा और आपकी मशीन जो है वो इजीली ज़्यादा वर्क कर पाएगी। नेक्स्ट इज स्पोर्ट्स कार्स एरोप्लेन्स एंड बोट्स आर डिज़ाइन टू हैव अ स्ट्रीमलाइन शेप। आप देखते हो कि स्पोर्ट्स कार को, एरोप्लेन को स्पेशल शेप दी जाती है, एंड दैट स्पेशल शेप इज़ नोन एज अ स्ट्रीमलाइन शेप। दिस स्ट्रीमलाइन शेप इज़ गिवन टू रिड्यूस एयर फ्रिक्शन। एयर क्या करती है, एयर रजिस्ट करेगी, रजिस्ट मीन्स अपोज करेगी मोशन को। सपोज दैट अगर कोई कार है, एरोप्लेन है, हेलीकॉप्टर है, वो मूव कर रहा है, तो एयर रजिस्ट करेगी, दैट मीन्स एयर एक अपोजिट फोर्स लगाएगी उस ऑब्जेक्ट को मूव की स्पीड को कम करने के लिए। तो इसीलिए इनको स्पेशल शेप दी जाती है, स्ट्रीमलाइन शेप, ताकि फ्रिक्शन रिड्यूस हो सके एंड एरोप्लेन बोर्ड्स कैन अक्वायर अ फास्टर स्पीड, फास्टली मूव कर सकें। मेटल चेन्स आर रैप्ड ऑन टायर्स व्हेन दे रन ऑन आईसी रोड। आपने ये भी ऑब्जर्व किया होगा, आईसी रोड पर जो टायर्स यूज़ किए जाते हैं उनके साथ में मेटल की चेन अटैच की जाती है। दिस मेटल चेन इंक्रीज द फ्रिक्शन। आईसी रोड में फ्रिक्शन लेस हो जाएगा, फ्रिक्शन लेस होने की वजह से पर्सन या फिर व्हीकल्स हैं वो स्लिप जल्दी करते हैं, ज़्यादा स्लिप करेंगे, तो स्लिप को रोकने के लिए हम क्या करेंगे, मेटल चेन्स का यूज़ करते हैं। मेटल चेन्स क्या करेंगी, फ्रिक्शन को इंक्रीज कर देंगी। फ्रिक्शन इंक्रीज होगा तो इससे जो व्हीकल्स हैं वो स्लिप नहीं करेंगे आईसी रोड्स पर और इजीली मूव कर पाएंगे। नेक्स्ट इज रोलर्स आर यूज्ड फॉर ट्रांसपोर्टिंग लगेज। रेलवे स्टेशन पे आप ऑब्जर्व करते हो जो लगेज उठाते हैं कुलीज, उनके पास जो कार्ट होती है, कार्ट में रोलर्स लगे होते हैं, तो रोलर्स में लगेज को ट्रांसपोर्ट करना इजी हो जाता है। रीज़न, क्योंकि रोलर्स में कौन सा फ्रिक्शन होगा, रोलिंग फ्रिक्शन, एंड यू नो दैट रोलिंग फ्रिक्शन इज़ लेस देन स्टैटिक एंड स्लाइडिंग फ्रिक्शन। तो फ्रिक्शन अगर कम होगा तो लगेज को कैरी करना, उसको मूव करा पाना इजी हो जाएगा। बट अगर आप उसको फ्लोर पे स्लाइड कराते हो तो स्लाइडिंग फ्रिक्शन रोलिंग फ्रिक्शन से ज़्यादा होगा, आपको ज़्यादा फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा। तो इसलिए लगेज को ट्रांसपोर्ट करने के लिए किसका यूज़ किया जाता है, रोलर्स का। उनके नीचे व्हील लगे होते हैं ना, व्हील से क्या होगा, फ्रिक्शन फोर्स कम लगेगा और आप लगेज को इजीली ट्रांसपोर्ट कर सकते हो। नेक्स्ट इज स्ट्रेट एंड एक्सप्लेन विद एग्जांपल हाउ फ्रिक्शंस कैन हेल्प टू कोज ऑफ मोशन इन सर्टेन सिचुएशंस। कोज ऑफ मोशन मींस मूव करना किसी ऑब्जेक्ट को। फ्रिक्शन कैसे हेल्प करती है हमें, आप वॉक कर पा रहे हो ग्राउंड पर, अगर आप कंप्लीट सेंटेंस नहीं करते हो राइट, वॉकिंग ऑन द ग्राउंड दिस इज सफिशिएंट आंसर। फ्रिक्शन किस तरह से मोशन को करने में, मतलब ऑब्जेक्ट को मूव करने में हेल्प कर रहा है, आपको ये बताना है। यहाँ पर फ्रिक्शंस बिटवीन ग्राउंड एंड आर फीट हेल्प अस टू वॉक। आप वॉक कर पा रहे हो फ्लोर पर ड्यू टू फ्रिक्शन। अगर फ्रिक्शन नहीं होगा तो आप वॉक नहीं कर पाओगे, स्लिप करते रहोगे आप, तो फ्लोर की वजह क्या होगा, फ्रिक्शन इंक्रीज होगा और आपका एक जो फीट है वो बैकवर्ड डायरेक्शन में
फोर्स अप्लाई करेगा और 1 फीट आपका फॉरवर्ड डायरेक्शन में। जब आप मूव करते हो फ्लोर पर तो आपने ऑब्जर्व किया होगा आपका 1 फीट फॉरवर्ड डायरेक्शन में होगा एंड 2nd फीट इज इन बैकवर्ड डायरेक्शन। तो ये क्या करता है, फ्रिक्शन अप्लाई करेगा। फ्रिक्शन क्या करेगा, आपको मूव करने में हेल्प करेगा। नेक्स्ट इज फ्रिक्शन बिटवीन व्हील्स एंड रोड कोज मोशन ऑफ व्हीकल्स ऑन द रोड। फ्रिक्शन की वजह से ही जो भी व्हीकल्स है वो रोड पर मूव कर पाते हैं। इफ़ देर इज़ नो फ्रिक्शन देन व्हील्स विल गो ऑन स्पिनिंग एट द सेम प्लेस। अगर फ्रिक्शन नहीं होगा बेटा तो क्या होगा कि जो हमारे व्हीकल्स के व्हील्स हैं वो एक ही प्लेस पर स्पिन करते रहेंगे। जैसे स्पिनर स्पिन करता है ना, ऐसे ही हमारे जो व्हीकल्स के व्हील है वो स्पिन करते रहेंगे, फॉरवर्ड डायरेक्शन में मूव नहीं कर पाएंगे। तो फ्रिक्शन क्या कर रहा है, फ्रिक्शन इज़ हेल्पिंग द व्हीकल्स टू मूव इन द फॉरवर्ड डायरेक्शंस। सो दीज आर यूजेज ऑफ व्हीकल्स इन अवर डे टू डे लाइफ विच हेल्प टू कोज द मोशन। फॉर एग्जाम्पल वॉकिंग ऑन द रोड, वॉकिंग ऑन द फ्लोर, और यू कैन से वी कैन ईजिली मूव आवर कार्स ऑन द रोड बाई फ्रिक्शन। सो टूडे वर्क इज यू हैव टू राइट एंड लर्न पार्ट ई क्वेश्चन आंसर ऑफ चैप्टर 5 एंड प्रिपेयर चैप्टर 5 फॉर टेस्ट। टुमोरो देर विल बी टेस्ट ऑफ चैप्टर 5। ओके एंड हैव अ नाइस डे।